हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं अरुण इलेक्ट्रॉनिक्स से। और आज का जो ये वीडियो है दोस्तों, ये डायनाटेक के क्रॉसओवर के ऊपर है दोस्तों। ये इसका सामने से देखिए लो, मीडियम, हाई है। और ये बैंड स्विच है 2 वे 3 वे और मोड है। उसके बाद ये इधर है बी चैनल का, और इसका मॉडल नंबर है PSC224। और ये इसका इनपुट और आउटपुट का जैक है दोस्तों, जो टोटली XLR मेल फीमेल लगा रखे हैं। इनपुट में फीमेल है और टोटल आउटपुट में मेल है दोस्तों। तो इसमें जो प्रॉब्लम है, ये चैनल B जो है ये ओके है दोस्तों, लेकिन चैनल A में एक अजीब प्रकार का प्रॉब्लम है, जो कि मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये बज रहा है लो में, ठीक है, म्यूट है, सब काम कर रहा है। लेकिन ये देखिएगा, ये अभी 3 वे में है दोस्तों, ये 2 वे में गया, 2 में है। साथ साथ ये एक अलग प्रकार का इसमें डिस्टरबेंस है दोस्तों। चलिए इसे खोलते हैं, देखते हैं। इसका हाई में इन करते हैं दोस्तों। हाई में देख रहे हैं क्या है। ये देखिए, इसका हाई जो है, हाई में पूरा ख़राब है दोस्तों। सिर्फ एक टोन निकल रही है, सॉन्ग नहीं है। और इसका मीडियम में है। दोस्तों, इस प्रॉब्लम को ठीक करते हैं, इसे ओपन करते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो ये इसका दोस्तों इंटरनल है, अंदर की सर्किट है दोस्तों, जो TLO74CN IC से ये बनाया गया है दोस्तों। इसकी टोटल PCB को ओपन करना होगा दोस्तों। तो ये जो वीडियो है मेरा दोस्तों, सिर्फ मैकेनिक भाइयों के लिए है। और वीडियो को पूरी देखें, तब समझ में आएगा कि काम मैंने क्या किया इसमें। और किस प्रकार से किया है दोस्तों। तो वीडियो में बने रहें, और वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। तो ये पूरी तरह से खुल चुका है दोस्तों, खोल दिया मैंने। और ये इसका अंदर का ये PCB है। ये टोटली जो है TLO74CN पर बनाया गया है दोस्तों। तो ये तैयार हो गया दोस्तों। ये देखिए, ये हाई इसका बज रहा है, जिसमें एक अलग सी नॉइस आ रही थी। ये रेडी हो गया। इसमें मैंने क्या किया दोस्तों कि ये वाली IC जो है 74CN, ये चेंज किया हूँ दोस्तों। और ज़्यादा कुछ नहीं, ये
ये सिंपल है, इसे बनाना कोई ये दिक्कत नहीं है। आप मैकेनिक भाई होंगे तो वो नहीं चिंता रखिएगा कि ये सब कैसे बनेगा, क्या बनेगा। और डीप नॉलेज अगर आपके पास में है तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। इसमें दोस्तों ये जो है ये देखिए दोस्तों, मैंने ये जो IC है इसे चेंज किया हूँ। और इसका सिंपल फंडा पकड़ने का दोस्तों कि हमारा ये हाई था, हाई वाले में हमारे एक अलग से नॉइस आ रही थी, तो इसका ट्रैक पकड़ना है। ये देखिए ट्रैक मैंने इसे पकड़ा और ये ट्रैक इसका सीधा ये इन किया है IC का जो है दोस्तों पिन पे। इधर से 1 नंबर है, 1 2 3 4 5 6 7 नंबर पे इन किया है। तो ये सिंपल सी है और इसका ये टोन कंट्रोल यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। तो कोई ज़्यादा कुछ नहीं है, बैंड सेलेक्टर IC है जिसको यूज़ किया गया है। और इसमें ज़्यादा विशेष घबराने की ज़रूरत नहीं है क्या कैसे बनेगा, बाकी सारा कंपोनेंट्स का खेला है इसमें, PF और रेजिस्टेंस का ही दोस्तों। और एक से इसमें जो सिंपल है, एक ये जो क्रॉसओवर बनाया गया है लो फ्रीक्वेंसी का दोस्तों, वो भी इसी IC के द्वारा बनाया गया है और बहुत अच्छा है। इसका क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। इसको अगर साउंड सिस्टम वाले यूज़ करते हैं तो उनको अलग से बॉक्स में जो नेटवर्क प्लेट वगैरह डालते हैं HF के लिए, वो सब डालने की ज़रूरत नहीं है। एम्पलीफायर लगा करके वो सेटअप को अच्छे दुरुस्त और बिल्ड क्वालिटी में बजा सकते हैं इससे। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो दोस्तों। आपने अपना कीमती समय निकाल के ये वीडियो देखा, उसके लिए धन्यवाद।